We get what we don't want, what we haven't even thought of getting. But we lose what we actually want, what we actually want to keep with ourselves. So we are here to realize that we are much more than what seems to our eyes. So let's move on. Hi, you are with me Ajay Nisha and the show is Bookword. और आप सुन रहे हैं अपना फेवरेट रेडियो स्टेशन रेडियो राना फ्लाइट ऑफ लाइफ। जी हाँ, हम जो सोचते हैं वो कभी भी नहीं होता। हमें लगता है कि यार ये होने वाला है, पर हो जाता है कुछ उल्टा ही। जिसको हम कह देते हैं कि ऊपर वाले की मर्जी क्या है ये किसी को नहीं पता। तो अगर ऊपर वाले की मर्जी हमें पता ही नहीं तो फिर चलते रहिए ना, इतना सोचना क्यों है, अपना काम करते रहिए ना, बल्कि इतनी चिंता क्यों करनी है। कहना तो बहुत आसान है, आई नो, बट करना बहुत मुश्किल। बट अगर हम इस तरह की बातें सुनते रहें, अगर हम कुछ एफर्ट्स करते रहें, तो करना इम्पॉसिबल भी नहीं है। जी हाँ, आप चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं। You are good for every damn thing. So let's prepare yourself for every damn thing. So be ready to face any challenge that comes into your way. And we are very strong. है ना, हम बहुत strong। हम किसी भी चैलेंज से लड़ सकते हैं और जिंदगी में आगे बढ़ते रहेंगे। खैर, जिंदगी तो रुकनी नहीं है, जिंदगी तो आगे चलनी ही है और हमें भी चलना ही पड़ेगा। तो फेस पर एक छोटी सी स्माइल, बिल्कुल बिल्कुल यही वाली। जी हाँ, फेस पर ये छोटी सी स्माइल हमेशा बनाकर रहिए, खुश रहिए और खुशियाँ ही बांटिए। और चलिए अब सुनते हैं आज की नॉवेल, जो हमें इस तरह की बहुत सारी बातें भी बताने वाली है। जिंदगी जीने के बहुत सारे तरीके, बहुत सारे लेसन्स हमें सिखाने की कोशिश करने वाली है। जी हाँ, आज की नॉवेल है टिया अ पैरट जर्नी होम बाय समर्पण। इस नॉवेल को जिसे लिखा है सेंट समर्पणनंदा ने। और ये नॉवेल, जो कि कहानी तो एक तोते की है, पर जिंदगी की बहुत सारी सच्चाइयाँ अगर हम उस तोते की जगह अपने आप को रखकर देखें ना, तो हम जरूर सीख जाएंगे। तो चलिए आप फिलहाल कहीं मत जाइए, एक छोटा सा ब्रेक, और उस ब्रेक के बाद हम शुरू करेंगे आज की कहानी टिया अ पैरट जर्नी होम बाय समर्पण। Stay tuned, keep listening, Radio Run. They say I am blind, but I could feel the intensity of Shah Jahan's love for Mumtaz at the Taj Mahal. They say I am deaf, but I sensed the divine vibrations of the church bells in Kerala. They say I cannot walk, but I climbed the mighty forts in Jaipur. Enable travel powered by Cox and Kings. Accessible holidays for the disabled. No matter what your disability, we can do that holiday for you. Call 1-800-266-8002. Visit enabletravel.com. Radio Uran is an only radio station which provides factual information. I am inspired by Radio Uran, and what about you? Hey, welcome back. आप है मेरी यानी आरजे निशा के साथ। शो है बुकवर्ड और यहाँ पर नॉवेल है टिया अ पैरट जर्नी होम बाय समर्पण। जी हाँ, ये कहानी जो एक तोते की कहानी है, एक पैरट की कहानी के थ्रू हमें जिंदगी की बहुत सारी सच्चाइयाँ बताने की कोशिश की गई है इस नॉवेल में। ये नॉवेल, जिसे हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट मिस्टर APJ अब्दुल कलाम ने बेस्ट 5 नॉवेल्स की लिस्ट में रखा था। उन्होंने कहा था कि ये नॉवेल हर किसी को जरूर पढ़नी चाहिए और इस नॉवेल ने उनको इंस्पिरेशन दी थी। तो हम भी जाने आखिर अगर कोई नॉवेल हमारी इंस्पिरेशन को इंस्पिरेशन दे सकती है तो हमें क्यों नहीं। जी हाँ, मिस्टर APJ अब्दुल कलाम जो हम सब की इंस्पिरेशन है, जिनकी रिस्पेक्ट हम में से हर कोई करता है। अगर उन्हें किसी चीज ने इंस्पायर किया है तो उसके बारे में जानना तो बहुत जरूरी हो जाता है। जी हाँ, तो हम आज इस नॉवेल के बारे में जरूर जानेंगे। पिछले हफ्ते भी हमने इस नॉवेल के कुछ इंसिडेंट्स को सुना और समझा। ये कहानी जो टिया की है, टिया जो कि पैरट है, जो एक बैनियन ट्री पर रहता था। उस बैनियन ट्री पर जहाँ वो पैदा हुआ, पला बड़ा, जहाँ उसने खाने की इम्पोर्टेंस को समझा, अपने लिए खाना कमाने की जरूरत को समझा। पर फिर भी टिया था बड़ा मस्त मौला, आराम से उठता था, ईज में रहता था। जब मन करता था तब खाने लेने जाता था, जब नहीं मन करता था तो आराम से उसी बैनियन ट्री पर सुस्ताता था।
उस बैनियन ट्री के बाकी सारे पक्षी टिया को आलसी कहते थे, पर टिया के हिसाब से वो आलसी नहीं था। वो तब काम करता था जब काम करने की जरूरत है। फालतू में क्यों करना, आराम से उठो, जल्दी जाकर खाना लेकर आ जाओ, खा लो, उसके बाद पूरा दिन ही तो बोर होना है। तो इससे अच्छा सुबह सुबह मस्ती में उठो ना, क्या जरूरत है इतनी जल्दी उठने की। इस तरह की सोच थी टिया की। पर एक दिन टिया की पूरी जिंदगी बदल गई। एक दिन टिया ने सुनी एक इनविजिबल आवाज जिसने अपना नाम टिया को हंस बताया। उस इनविजिबल आवाज ने टिया को गाइड किया। उस इनविजिबल आवाज ने टिया को कहा कि टिया एक बहुत ही स्पेशल बर्ड है और उसे इस बैनियन ट्री को छोड़कर जाना ही होगा। उस आवाज से इंस्पायर होकर टिया आखिर बैनियन ट्री छोड़कर एक एंडलेस डायरेक्शन में चला भी गया और लाइफ के नए नए एक्सपीरियंसेस उसने किए भी। किसी में उसे गुस्सा भी आया, किसी में उसे बहुत हैरानी भी हुई, पर अभी वो जिंदगी में बहुत कुछ नया नया सीख रहा है। मिस्टर हंस का कहना है कि लाइफ में कोई भी एक्सपीरियंस वेस्ट नहीं होता। हर एक्सपीरियंस से हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, जो बिल्कुल ही सच्चाई है। जी हाँ, लाइफ में कोई भी एक्सपीरियंस वेस्ट नहीं होता और टिया का कोई भी एक्सपीरियंस बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा। सबसे पहले टिया ने देखा कुछ बच्चे जो खेल रहे हैं, वो बच्चे जो आपस में लड़ रहे थे। पर जब उन बच्चों ने टिया को देखा तो सारे एकजुट हो गए टिया के खिलाफ। इसी तरह नॉर्मल जिंदगी में हम लोग करते हैं, आपस में छोटी छोटी बातों पर लड़ते रहते हैं, पर जब लड़ने की कोई बड़ी वजह मिल जाए तो एकजुट हो जाते हैं और उस बड़ी वजह के लिए लड़ते हैं। पर हमें लड़ते रहना है, मेन बात ये है। खैर, ये लाइफ है और लाइफ ऐसे ही चलती है। टिया को ये बात उस बैनियन ट्री पर रहकर तो शायद ना पता चलती। दुनिया में बहुत कुछ है, अगर हम अपने आसपास एक दायरा बना ले, एक दायरा बनाकर बस उसी के आसपास रहें, तो हमें जिंदगी की सच्चाइयों के बारे में पता चलेगा ही नहीं। अगर हमें अपनी लिमिट जाननी है, अगर हमें ये जानना है कि हम कितने कैपेबल हैं, कितने स्ट्रॉन्ग हैं, तो हमें उस दायरे से तो बाहर निकलना ही पड़ता है। और जब हम उस दायरे से बाहर निकलते हैं, तभी हम अपनी खामियों को और अपनी खूबियों को जान पाते हैं। इसी तरह टिया भी अब अपने आप को एक्सप्लोर कर रहा है डिफरेंट जगहों पे जाके। ये सारी ही जगहें जिंदगी के कुछ रियल लाइफ जगहों का एक सिंबल है और हमें उससे रियल लाइफ चीजों को सीखने का मौका मिल रहा है। तो आप ये मौका तो मुझे लगता नहीं कि छोड़ना चाहेंगे। क्यों? बिल्कुल, तो जमकर चिपक कर बैठ जाइए रेडियो उड़ान के साथ, क्योंकि टिया के कुछ एक्सपीरियंसेस हमने पिछले हफ्ते शेयर किए। अगर आपने वो मिस किए तो टेंशन नॉट, आप YouTube पर जा सकते हैं। हमारा YouTube चैनल जो कि है RADIOUTAAN, उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पर आपको मिलेगी एक प्लेलिस्ट जिसका नाम है बुकवर्ड BOOKWORLD और वहाँ पर आपको बुकवर्ड के सारे शोज मिल जाएंगे और वहाँ से आप वो एक्सपीरियंसेस भी सुन पाएंगे। खैर, इन शॉर्ट टिया गया 3 जगहों पर। पहली जगह जो दिखने में बहुत खूबसूरत थी, पर प्यार में जैसे दर्द होता है, फूलों के साथ जैसे कांटे मिलते हैं, ऐसे ही उस जगह पर भी जो बहुत खूबसूरत थी, वहाँ भी कुछ तकलीफें तो थी जिनकी वजह से टिया को उस जगह को छोड़कर जाना पड़ा। उसके बाद टिया पहुँचा एक जगह पर जहाँ एक बिग बर्ड का ही राज चलता था, जहाँ पर आप अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते थे। जैसे कि यहाँ कॉर्पोरेट वर्ल्ड में कई कंपनीज में होता है, बॉसेस की ही चलती है, वहाँ पर आपकी क्रिएटिविटी मर जाती है। तो हमें ऐसी जगह पर नहीं रहना चाहिए जहाँ हमारी क्रिएटिविटी मरे, जहाँ हमें बोलने का हक ही ना हो। वहाँ रहकर भी क्या फायदा। खैर, वो इनविजिबल आवाज टिया को गाइड करती है और टिया उस जगह से भी चला जाता है। उसके बाद पहुँचता है टिया एक और जगह जहाँ के लोग दूसरों के दुखों में रोते ही रहते हैं, लीक्टन्स, जिनकी आंखों से आंसू ही बहते रहते हैं। अब टिया इतना फ्रस्ट्रेट हो चुका था कि टिया को लगा कि यही सही जगह है। अब खुशियाँ तो जिंदगी में बची नहीं, तो दूसरों के दुखों में ही रो लें। पर वहाँ भी मिस्टर हॉर्न्स ने टिया को गाइड किया और उसे फोर्सफुली उस जगह से निकाला। अब आगे टिया कहाँ पहुँचेगा, ये देखने के लिए, ये जानने के लिए चिपक कर रहना होगा आपको रेडियो उड़ान के साथ। और मैं पी कर आती हूँ थोड़ा सा पानी, थक गई हूँ ना यार। तो चलिए एक छोटा सा ब्रेक एंड आई विल बी राइट बैक। स्टे ट्यून्ड, कीप लिसनिंग रेडियो उड़ान। मैं हूँ किरण बेदी, हमेशा सुनो रेडियो उड़ान। आज ही अपने मोबाइल फोन पर ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए रेडियो उड़ान का ऑफिशियल ऐप या फिर लॉग ऑन कीजिए www.radioudan.com। सुनते रहिए रेडियो उड़ान, अ फ्लाइट ऑफ लाइफ।
बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रोग्राम बुक वर्ड में, जहाँ पर मैं हूँ आपकी होस्ट एंड दोस्त निशा और नॉवेल है टिया अ पैरल जर्नी होम बाय समर्पण। ये नॉवेल जो हमने पिछले हफ्ते शुरू किया, इसका अभी आपने रिकैप तो सुन लिया। अब आपको कुछ तो समझ में आ ही गया होगा कि टिया जो कि एक पैरट है, वो एक इनविजिबल आवाज हंस उससे इंस्पायर होके अपना घर, अपना बैनियन ट्री छोड़कर बाहर निकल गया है। अब वो डिफरेंट लैंड्स पर जा रहा है, डिफरेंट एक्सपीरियंसेस पा रहा है और हर एक्सपीरियंस बहुत इम्पोर्टेंट है। हर एक्सपीरियंस उसे जिंदगी के कुछ लेसन्स सिखा रहा है और साथ साथ हमें भी। टिया के इन सभी एक्सपीरियंसेस से हमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और मजा तो आ ही रहा है, क्यों आ रहा है ना? तो चलिए बढ़ते हैं टिया के अगले एक्सपीरियंस की तरफ। अब उड़ते उड़ते ये महाशय कहाँ पहुँच गए, जहाँ पर ये बर्ड जो कि बहुत मोटे हैं, बहुत हेवी हैं, उड़ने की कोशिश करते हैं तो जैसे हवा लीक हो जाती है उनके अंदर से। वो अपने आप में बहुत प्राउड फील करते हैं। ये मोटा सा बर्ड पहाड़ की सबसे ऊंची चोटी पर बहुत प्राउड के साथ बैठा था। टिया, आप इतनी ऊपर क्यों हैं? बिकॉज आई एम द बेस्ट। ठीक है, आप बेस्ट हैं, पर वहाँ ऊपर तो आप अकेले हैं, तो आपको अकेलापन महसूस नहीं होता? नहीं, अकेलापन क्यों? तुम्हारे जैसे लोग आते रहते हैं, कभी कुछ पूछते हैं, कभी कुछ पूछते हैं और मैं उनको इन्फॉर्मेशन देता हूँ और मैं बेस्ट हूँ, तो मुझे अकेले तो रहना पड़ेगा। आप इतनी ऊपर और बाकी यहाँ कोई भी नहीं, बाकी क्या आपके साथी कहाँ हैं? देखो, वो सब वहाँ नीचे आपस में लड़ते रहते हैं, कोई भी ऊपर आ ही नहीं सकता क्योंकि उनके अंदर कैलिबर ही नहीं। तुम चाहो तो मैं तुम्हें ऊपर आने का रास्ता सिखा सकता हूँ। टिया, ये क्या मुझे सिखाएगा? छोटा छोटा पहाड़ पे चढ़ के मैं खुद जा सकता हूँ, पर मुझे ऊपर जाना ही नहीं। पहले नीचे जाकर देख कर आता हूँ नीचे का नजारा क्या है। और टिया उड़ता हुआ नीचे पहुंच गया। वहाँ उसने देखा कि बहुत सारे बर्ड्स हैं। एक बर्ड अगर ऊपर चढ़ने के लिए, पहाड़ पे चढ़ने के लिए छोटा छोटा ऊपर कूद के जाने की कोशिश करता है, तो दूसरा बर्ड या तो उसके ऊपर कूद जाता है या नीचे से खींच लेता है, और जब दूसरा चढ़ने लगता है तो पहला ऐसे करता है। इस तरह ये लोग ऊपर चढ़ ही नहीं पाते क्योंकि ये आपस में एक दूसरे को आगे बढ़ते हुए देख नहीं सकते, जिसका फायदा अब वो बिग बर्ड उठा रहा है। वो बन गया है इन सब का बॉस, इन सब का लीडर, इन सब से सुपीरियर। दो, ऊपर कोई भी जा सकता है, ऊपर जाना कोई मुश्किल नहीं। एक बर्ड जो बहुत ज्यादा ऊंचा नहीं उड़ सकता, वो थोड़ा सा ऊंचा उड़ के थोड़ा ऊपर जाके पहाड़ पर बैठ सकता है, फिर वहाँ रेस्ट करके फिर थोड़ा और ऊपर जा सकता है। बट ये आपस में एक दूसरे को आगे बढ़ते हुए देख ही नहीं पाते, जैसे कि हमारी नॉर्मल जिंदगी में होता है। हम कई बार इसलिए सक्सेस नहीं पा पाते क्योंकि बाकी लोग हमारे रास्ते में रुकावट बन जाते हैं, जिसका फायदा कोई तीसरा उठा लेता है। खैर, यहाँ से टिया वापस उसी बिग बर्ड के पास जा पहुँचा। बिग बर्ड, आ गए ना मेरे पास, देखा, पता चल गया ना कि मैं ही स्ट्रांग हूँ। टिया, हाँ पता तो चल गया, आखिर आप स्ट्रांग हैं और क्यों हैं वो भी पता चल गया। आना चाहोगे ऊपर? मैं तुम्हें ऊपर आने का तरीका सिखा सकता हूँ। टिया सोचने लगा कि अगर ऊपर चला गया तो पता नहीं नीचे वापस आ पाऊँ या नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि हमेशा के लिए वहीं का होकर रह जाऊं। उफ, कोई मेरी मदद करो। हंस, अब ये हंस कहाँ है? अब ये मुझे गाइड क्यों नहीं कर रहा? मैं इस बर्ड की बात मानकर ऊपर जाऊं या फिर वापस जाऊं, कुछ समझ नहीं आता। वापस जाना ही ठीक है। और ये सोचकर टिया वहां से भाग खड़ा हुआ। वहां से उड़कर टिया पहुंचा एक बहुत ही शांत जगह पर, जहाँ पर बहुत सारी ब्यूटीफुल सी कलरफुल बटरफ्लाईज थी। टिया, ये अच्छी जगह है, यहाँ पर रुकता हूँ, यहाँ पर बड़ी शांति है। बहुत अजीब अजीब लोगों से मिल चुका, अब कुछ देर शांति में रहकर आराम से सोचता हूँ कि आगे करना क्या है। तभी एक बहुत ही कलरफुल सी प्यारी सी बटरफ्लाई आई जिसका नाम था लाजो। Who are you? My name is Tia. I am a parrot. Oh, why have you come here?
तभी टिया ने उनको अपनी पूरी कहानी सुनाई और कहा कि अब मैं शांति की तलाश में हूँ, कुछ शांति में रहना चाहता हूँ। बहुत शोर शराबे में देख लिया, बहुत अजीब अजीब लोगों को देख लिया, अब कुछ दिन शांति से जीना चाहता हूँ। लाजो: हाँ, आप यहाँ बहुत शांति से जी सकते हैं, पर आपका एक ही कलर के क्यों हैं आपके विंग्स के कलर्स क्यों नहीं? टिया: हाँ, मैं एक ही कलर का हूँ क्योंकि मुझे तो लगता है कि वैरायटी जहाँ होती है वहाँ करप्शन होती है। क्या जरूरत है इतनी सारी चीजों को एक साथ गोलमोल करने की? जहाँ एक ही कलर हो, जहाँ यूनिटी हो, वहीं ग्रेटनेस होती है। मैं एक ही कलर का हूँ, इसीलिए मैं तुम सबसे बहुत ज्यादा ग्रेट हूँ। पर टिया अपने इस आर्ग्यूमेंट को अपने ही दिमाग में सोच रहा था। बेस्ट आर्ग्यूमेंट वो होता है जो सिर्फ दूसरों को ही कन्विंस ना करे, अपने आप को भी करे। खैर, टिया खुद तो कन्विंस नहीं हुआ, बट हाँ, मिस लाजो हो गई। उन्होंने कहा, ओ माय गॉड, ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं। ओ, तुम कितने ग्रेट हो, यू आर सो ग्रेट, यू आर एक्चुअली वेरी ग्रेट, आई एम सो फुलिश, लेट मी कॉल अदर्स, और मैं बाकियों को भी तुम्हारी ग्रेटनेस के बारे में बताना चाहती हूँ। टिया बड़ा खुश, अरे वाह, ये तो चल गया। और फिर सारी बटरफ्लाईज वहां पर आ गईं। सारी बटरफ्लाईज जो कि इतनी रंग बिरंगी, इतनी सुंदर थी, सभी टिया के सामने झुक गईं और उन्होंने कहा कि आप ग्रेट हैं सर, आप ग्रेट हैं। हमें अभी अभी आपकी ग्रेटनेस के बारे में पता चला। हम चाहते हैं कि आप हमारे लीडर बन जाएं और हम सभी आपके स्लेव बनकर रहेंगे। टिया को तो बड़ी खुशी हो रही थी। उसने जस्ट कहा। उसके बाद टिया की तो जिंदगी बदल गई। खाने के लिए ढेर सारी चीजें, टिया के लिए एक बढ़िया सा नेस्ट, और उस नेस्ट के आसपास भी गार्ड्स बैठे रहते थे। टिया की हर जरूरत को पूरा किया जाता था। टिया तो बड़ी अच्छी जिंदगी जी रहा था। अब टिया के पास पावर भी थी और हर तरह की फैसिलिटी भी। टिया यहाँ का राजा बन चुका था। एक दिन टिया आराम से अपने नेस्ट में रेस्ट कर रहा था। टिया, तुम्हें यहाँ पर स्टैग्नेंट होने के लिए वहाँ से निकाला था क्या? टिया: ये स्टैग्नेंट नहीं है, यही जिंदगी है, बहुत ही पीसफुल। जब आपके पास सब कुछ है, आपके पास पावर है, तो आपको और क्या चाहिए? टिया, खड़े हो, यहाँ से निकलो, तुम यहाँ रहने के लिए नहीं आए थे। अरे मिस्टर हॉर्न्स, आप भी थोड़े दिन यहाँ रहकर देखिए, बहुत मजा आएगा। बहुत मजा आ रहा है मुझे यहाँ पर, मैं तो यहाँ से कहीं जाना ही नहीं चाहता। अच्छा, तो मैं मिस्टर फे को भी कह देता हूँ, वो आकर तुम्हें यहाँ ज्वाइन कर लेंगे। तब तुम्हें पता चलेगा उनकी ब्यूटी, उनका प्यार, वो भी तुम्हें मिल जाएगा, तभी तुम्हारी लाइफ पूरी होगी। टिया: मिस्टर फे, नहीं नहीं यार, ये क्या बोल रहे हैं आप? ओह शिट। और उसके बाद मिस्टर हंस की आवाज तो गायब हो गई। टिया सोचने लगा, उफ, यहाँ से भी जाना ही पड़ेगा, यहाँ भी मेरी जिंदगी नहीं, इतना ही खुशी का टाइम था। चलो अब कहीं और ठिकाना ढूंढते हैं। यार, हम हमेशा कंफर्ट जोन में क्यों नहीं रह सकते? हमें आगे क्यों बढ़ना होता है? बताइए, क्यों बढ़ना होता है? जी हाँ, जब हम छोटे बच्चे होते हैं, हमारे पास खाना होता है, प्यार होता है, हम अपने घर के किंग क्वीन होते हैं, और फिर भी हमें धक्के मारकर, लात मारकर घर वाले स्कूल भेज देते हैं। बहुत रोना आता है ना, बहुत रोना। क्यों, आखिर क्यों स्कूल जाना है भाई? सब कुछ तो है, और क्या चाहिए जिंदगी में? इतनी आराम की जिंदगी है, राजा है हम अपने घर के, फिर हम क्यों बाहर जाएं? पर हमारे बड़े सोचते हैं हमारे फ्यूचर के बारे में, इसलिए हमें आज स्ट्रगल करना ही पड़ता है। जी हाँ, हम अगर कंफर्ट जोन में हैं, अगर हम ऐसी सिचुएशन में हैं जहाँ लाइफ स्टैग्नेंट हो गई है, जहाँ हमारी कोई ग्रोथ नहीं हो रही, जहाँ हम आगे नहीं बढ़ पा रहे, हमें वहाँ से भी निकल जाना चाहिए, वरना जिंदगी रुक जाएगी, वरना हम जिंदगी में कुछ अचीव कर ही नहीं पाएंगे। आगे बढ़ना है, कुछ अचीव करना है, तो चलते रहना पड़ेगा। ये जिंदगी चलते रहने का ही नाम है। तो चलिए, मैं तो यूं ही चालू रहूंगी, मैं भी चुप नहीं होंगी, हमेशा मेरी बक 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 चालू ही रहती है। खैर, फिलहाल मैं एक छोटा सा ब्रेक लेती हूँ, उसके बाद वापस आ जाऊंगी आपके साथ अपनी यही बक बक चालू करने और इस नॉवल को कंटिन्यू करने। जी हाँ, आफ्टर अ वेरी वेरी शॉर्ट ब्रेक आई विल बी राइट बैक। स्टे ट्यून्ड, कीप लिसनिंग रेडियो उड़ान। अरे जाती है तो जाने भाई, सुबह सुबह क्या करके डरा मत।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिलीप जोशी, तारक मेहता का उल्टा चश्मा का आपका प्यारा सा जेठालाल, और आप मुझे सुन रहे हैं रेडियो उड़ान, अ फ्लाइट ऑफ लाइफ। For more info, log on to www.radioudan.com. Subscribe our YouTube channel Radio UDAAN. Stay tuned, keep listening, Radio Udan. Involvement is the key to life. Our existence, our joy and our sorrow all depend upon the level of involvement. And once we are out, we are out. Hi, welcome back. आप हैं मेरे यानी आरजे निशा के साथ और ये है आपका फेवरेट रेडियो स्टेशन रेडियो उड़ान, फ्लाइट ऑफ लाइफ, जहाँ पर आज है नॉवेल टिया, अ पैरेट्स जर्नी होम बाय समर्पण। जी हाँ, हमारी जिंदगी में हमारी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा मैटर करती है। अगर हम किसी चीज के साथ इन्वॉल्व ना हो तो हमें दुख, सौरो, लव ऐसी फीलिंग से भी गुजरना नहीं पड़ेगा। और हमारा दुख, सौरो और हमारा प्यार हमारे लेवल ऑफ इन्वॉल्वमेंट पे डिपेंड करता है। तो अगर आपको ज्यादा दुखी नहीं होना, किसी रिलेशनशिप में हर्ट नहीं होना, तो आपको अपनी इन्वॉल्वमेंट हटानी पड़ेगी। बट वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये है ह्यूमन नेचर। और कभी कभी जब हम इन सब से थक जाते हैं तो हमारा मन करता है एक ब्रेक लेने का। हमारा मन करता है कि जैसे जिंदगी में हर चीज से दूर हो जाएं, कोई खुशी कोई गम हो ही ना, हमें कुछ महसूस न करना पड़े। ऐसी ही हालत थी अभी टिया की। वो वापस अपने बैनियन ट्री, अपने होम में जाना चाहता था। अब उसे अपने दोस्तों की याद आ रही थी और उसे लग रहा था कि शायद वो लोग भी उसे मिस कर रहे हो। पर गेम तो शुरू हो चुका था और इस गेम को कंप्लीट भी करना ही पड़ेगा। जी हाँ, एक बार जिंदगी शुरू हो गई, एक बार हम घर से निकल गए तो हमें जो जो सहना है, जो जो देखना है वो तो देखना ही पड़ेगा। हमारी डेस्टिनी के आगे हम कुछ भी नहीं कर सकते, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं होता। इसी तरह टिया को भी आगे तो बढ़ना ही है। अब देखें कि टिया महाशय जी कहाँ पहुँच गए। अब जहाँ टिया पहुँचा ये जगह भी बड़ी सुंदर थी। अरे ये तो बड़ी खूबसूरत सी जगह है, हर जगह ग्रीनरी है, पेड़ों पर जूसी फ्रूट अटक रहे हैं, पर यहाँ कोई बर्ड क्यों नहीं? ध्यान से रहना होगा, कहीं पहले की तरह धोखा ना खा जाऊं। ये सोचकर टिया आगे तो बढ़ रहा था पर था बड़ा कॉशियस। आखिर इस जगह में अजीब बात क्या है? इतनी सुंदर जगह पर बर्ड्स क्यों नहीं? फिर उसने नीचे देखा, दो क्रीचर्स हैं, आपस में लड़ रहे हैं। टिया ने सोचा भूख तो बहुत लग रही है, चलो एक पेड़ पर बैठकर क्यों ना ये जूसी फ्रूट ही खाए जाएं। कोई नहीं है तो ना खाए, मुझे क्या लेना देना, और कोई लड़ रहा है तो लड़ने दो, मुझे क्यों किसी की लड़ाई में पड़ना है, मैं तो अपना काम करता हूँ। ये सोचकर टिया उस पेड़ पर बैठ गया और फ्रूट्स खाने लगा। नीचे दो एनिमल्स थे जो बहुत बुरी तरह लड़ रहे थे। तुम मेरी टेरिटरी में क्यों आए? तुमने मेरे फ्रूट्स किससे पूछकर खाए? और यहाँ जो भी चीज है वो मेरी है। तुम इतना टॉर्चर कैसे कर सकते हो यार? अगर तुम थोड़े से बड़े हो, थोड़े से स्ट्रॉन्ग हो, तो तुम इतना टॉर्चर, इतना बुरा करोगे? क्या तुम्हें भगवान से डर नहीं लगता इतना बुरा करने से पहले? भगवान से? क्यों? भगवान से क्यों डरना? मैं कुछ बुरा कर ही नहीं रहा। हा हा हा, तुमने कहा बुरा तो मैं मान लूं बुरा। चलो चलो निकलो, आज लगता है तुम्हारा आखिरी दिन आने वाला है। उफ, तुम कितने गंदे हो, कितने गंदे, अपनी पावर का कितना मिसयूज करते हो। ये दोनों आपस में बुरी तरह लड़ रहे थे। उसके बाद उस स्ट्रॉन्ग एनिमल ने उस छोटे एनिमल को पकड़ने की कोशिश की, उसने भागने की। टिया ऊपर बैठा बैठा आराम से फ्रूट्स खा रहा था, दोनों की लड़ाइयाँ देखकर हंस रहा था, मजे उड़ा रहा था। और फिर थोड़ी देर के बाद उस एनिमल ने टिया की तरफ देखा। टिया को जैसे बड़ा डर लगा, पर टिया ने सोचा क्यों, मैं क्यों डरूं भाई इससे? जब भी ये मेरी तरफ आने की कोशिश करेगा मैं अपना उड़ जाऊंगा यहाँ पे। ये तो एक एनिमल है, ये तो उड़ नहीं सकता, ये मेरा क्या बिगाड़ लेगा? तभी उस एनिमल ने उस ट्री को पकड़कर हिलाने की कोशिश की और टिया ने उड़ने की। पर ये क्या, उस ट्री पर कुछ लगा था जिससे टिया चिपक गया था। टिया उड़ नहीं पा रहा था। और फिर जब उस एनिमल ने वो डाल पकड़ के खींची तो टिया नीचे आ गया। टिया जमीन पर और उसके सामने वो एनिमल। अब टिया बहुत घबरा गया था। टिया को जैसे मौत सामने दिखाई दे रही थी। हंस, अब हंस कहाँ है? मुझे क्यों नहीं बचाता? ऐसे मेरी मौत लिखी थी,
ओह माय गॉड, आज तो मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होने वाला है। ये क्या हुआ मेरे साथ? मैं क्यों रुका यहाँ पर? अब उस एनिमल ने टिया के ऊपर अटैक किया, पर पीछे से आकर दूसरे एनिमल ने उस एनिमल के ऊपर अटैक किया, जिसकी वजह से टिया को एक चांस मिला और टिया फटाफट वहाँ से उड़ गया। अब टिया को बहुत तेज लगी थी, उसका एक पंख बहुत ज्यादा इंजर्ड भी हो गया था, पर टिया उड़ता चला जा रहा था। अब वो ना तो पीछे मुड़कर देखना चाहता था, ना रुकना चाहता था। वो बहुत घबरा गया था। अब उसे कोई पेड़ भी दिख रहा था तो उसे डर लग रहा था। वो सोचने लगा, अगर मैं पेड़ पर भी नहीं बैठूंगा, हमेशा डरता ही रहूंगा, तो क्या मैं ऐसे ही उड़ते उड़ते मर जाऊंगा? मुझे कुछ तो करना होगा, किसी पर तो विश्वास करना ही होगा। एक पेड़ दिखा उसे तो उसने सोचा, अब ट्राई कर लेता हूँ, रुक कर देखता हूँ, कोशिश करता हूँ। टिया बहुत आराम से उस पेड़ पर बैठा और बार बार इधर उधर देख रहा था। मैं चिपका तो नहीं, अब कुछ हुआ तो नहीं, ये ठीक जगह है ना? फिर टिया ने नीचे देखा, बहुत सारे लोग जिनके लंबे लंबे नोजेस थे। वो लोग एक दूसरे से लड़ रहे थे, एक दूसरे को धक्का दे रहे थे, और किसी का नोज अगर जमीन पर लग रहा था तो वो बहुत गुस्सा हो जाता था, जैसे उसका नोज ही उसके ऑनर का एक सिंबल है। वो कहते थे, कुछ भी कर पर मेरे नाक को हाथ मत लगाइयो। और उनमें से जिसकी सबसे बड़ी नाक थी वो उनका किंग था। टिया सोचने लगा, उफ, यहाँ कैसे कैसे लोग हैं, कितनी तरह के लोग होते हैं ना दुनिया में। कैसे कैसे लोग किन किन बातों पे लड़ सकते हैं, हम तो सोच भी नहीं सकते। फिर टिया वहां से उड़ा और एक और जगह पर जा पहुंचा। वहां पर एक एनिमल नीचे बहुत हेल्पलेस होके खड़ा था, पर वो ऊपर पेड़ पर फ्रूट्स को ही देख रहा था। टिया, क्या हुआ, तुम ऊपर ही क्यों देख रहे हो? हम हमेशा ऊपर देखते हैं, नीचे देखने से हमारी इंसल्ट होती है, और नीचे की चीजें हम क्यों उठाएं? हम आसपास नहीं देखते। अरे तो तुम ऊपर देख रहे हो, तुम्हें फ्रूट चाहिए, कितने सारे फ्रूट्स तुम्हारे आसपास पड़े हैं, वो क्यों नहीं उठाकर खा लेते? तुम्हें वही फ्रूट क्यों चाहिए जो इतना ऊपर लगा है? मेरी मर्जी, मुझे जो चाहिए मैं वो लूंगा, मैं तुमसे क्यों पूछूं? और अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो तुम उड़ सकते हो, मेरे लिए वो फ्रूट ला कर दो। टिया, मैं क्यों ला कर दूं भाई? तुम्हें फ्रूट चाहिए, जाओ खुद ले लो। मैं उड़ नहीं सकता, तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो? मैं बहुत भूखा हूँ, मैंने बहुत दिनों से कुछ नहीं खाया। टिया, अच्छा अगर भूखे हो फिर भी इतने चूजी हो, तुम्हें भूख लग रही है, तुम्हारे लिए खाना इम्पोर्टेंट है, तुम्हारे लिए क्या खाया वो इम्पोर्टेंट नहीं होना चाहिए। कौन सा फल, ये क्यों इम्पोर्टेंट है? फल खाने से मतलब है आसपास कितने फल हैं, वो क्यों नहीं खा लेते? और जो नीचे डाली पे लगे हैं वो फल खा लो, तुम्हें ऊपर वाला ही क्यों चाहिए? बस मुझे वही फल चाहिए, यहाँ मैं भूख से मर रहा हूँ और तुम्हें लेक्चर देने की पड़ी है। अगर कुछ करना ही है तो जाओ मेरे लिए वो फल लेकर आओ। टिया, मैं तो नहीं लेके आता, मैं क्यों लेके आऊं, मैं क्यों लेकर आऊं तुम्हारे लिए फल? और तभी वो फल अचानक से पेड़ से टूटा और नीचे गिर गया। उस जानवर ने उस फल को पकड़ने की कोशिश तो की, बट वो हाथ में आया ही नहीं। अब वो दूसरा फल ढूंढने लगा और उसने टिया को कहा कि अब वो जो सबसे ऊपर लगा है वो वाला फल मेरे लिए ला दो। टिया, तुम कितने खराब हो यार, कितनी जल्दी तुमने अपनी प्रेफरेंस बदल दी। अभी तुम्हें वो फल चाहिए था, वो पड़ा, उठा लो और खा लो। तुम्हें अब दूसरा चाहिए, एक नहीं तो दूसरा, दूसरा नहीं तो तीसरा। मुझे लगता है तुम्हारी डेस्टिनी में ही है भूखा रहना, और तुम भूखे ही रहो, तुम इसी लायक हो। ये फल तो मैं ही खाऊंगा। टिया, थैंक यू चूज करने के लिए मेरे लिए फल। और टिया सीधा ऊपर उस फल के पास जा पहुंचा। टिया ने वो फल तोड़ा और डाली पर बैठ गया। अब ये फल तो मैं खाऊंगा, तुम भूखे ही रहो। हाँ। टिया भी ठीक से उस जानवर का मजाक भी नहीं उड़ा पाया था कि अचानक से उसके पंख पर जोर से कुछ लगा और वो फल टिया के हाथ से गिर गया। नीचे जाकर उस जानवर ने कैच कर लिया, उसे वो फल मिल गया। टिया को बड़ा बुरा लगा, टिया वहां से भी उड़कर भाग गया। क्या है यार, कैसी दुनिया है, कितनी अजीब अजीब चीजें होती हैं यार यहाँ पर। उफ, आज अगर मुझे कुछ लग गया, मेरे हाथ से फल छूट गया, इसका मतलब फेलियर तो नहीं। पर जो वो एनिमल कर रहा था, क्या वो ठीक है? इस तरह एक ही चीज की डिमांड करना, चाहे कितने भी भूखे हो फिर भी चूजी होना। उफ, कैसी दुनिया है ये, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा।
आपको समझ आ रहा है? नहीं ना, मुझे भी नहीं आ रहा। जी हाँ, दुनिया में बहुत तरह के लोग हैं, बहुत तरह के जीव जंतु, बहुत तरह के प्राणी, बहुत तरह की फीलिंग्स, बहुत तरह के इमोशंस, बहुत तरह की सिचुएशंस, जिनसे हम सबको गुजरना पड़ता है। और जब तक हम उन सिचुएशन से गुजरे ना, हमें लगता है कि ऐसा कुछ एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता। जी हाँ, जब तक आप कुछ फील नहीं कर लेते, कुछ महसूस नहीं कर लेते, कुछ देख नहीं लेते, आपको वो चीज झूठी ही लगती है। आपको लगता है कि इस चीज की कोई एग्जिस्टेंस हो नहीं सकती, या फिर हमारे दिमाग में भी ऐसा कुछ नहीं आता। पर जब हम ऐसा कुछ देखते हैं तो पता चलता है। इसी को एक्सपीरियंस कहते हैं। और अगर आपने घर से बाहर निकलकर देखा ही नहीं तो आपको एक्सपीरियंस मिलेगा कैसे? तो चलिए आप भी अपनी जिंदगी में नए एक्सपीरियंसेस करने के बारे में सोचिए। डरिए मत, जो हमारी डेस्टिनी में है होगा तो वही, इतना क्या सोचना, जो होगा देखा जाएगा मैन। आज जिंदगी तो जी लीजिए, बाहर जाकर देखिए तो दुनिया में क्या क्या देखने की चीजें हैं। कुछ चीजें अच्छी नहीं है तो बहुत सारी चीजें अच्छी भी हैं। उन खराब चीजों में से अच्छी चीजें ढूंढेंगे और जिंदगी को एंजॉय करेंगे। फिलहाल हाँ, अब तो एक ब्रेक लेना ही पड़ेगा। मैं पानी पीकर आती हूँ और आप भी पी लीजिए, और फिर हम दोनों चिपक कर बैठेंगे क्योंकि कहानी में अभी बहुत कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है। Stay tuned, keep listening, Radio Udan. Radio Udan is a treasure of entertainment. गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। आपका दोस्त स्वप्नुल दोबारा से हाजिर हूँ बॉलीवुड की कुछ नई नई गर्मा गर्म खबरों के साथ। मैं हूँ आरजे वरुण। इश्क तो वो मोहब्बत है जो जुकाम में आपकी बहती नाक को पोछे। वाह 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 वाह। मैं आरजे डिम्पल मिलने आ गई हूँ आपसे। Me RJ Nisha is here with the show Book Word. मैं विकास मनोज आपको पॉइंट ऑफ व्यू के एक नए एपिसोड की ओर लिए चलता हूँ। जब जज्बा हो कुछ करने का तो संगीत बोलता है। ओके, हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार, सुस्वागतम आप सभी का। मैं हूँ आपके साथ आरजे पुनीत। I am inspired by Radio Udan. And what about you? Fear is the nose of the weak and courage, it's the ornament of the strong. Hi, welcome back. आप सुन रहे हैं रेडियो उड़ान फ्लाइट ऑफ लाइफ। शो है बुक वर्ड और मैं हूँ आपकी दोस्त एंड होस्ट आरजे निशा। तो यहाँ पर आज की नॉवेल है टिया अ पैरेलल जर्नी होम बाय समर्पण, जिसमें हम जिंदगी के बहुत सारे नए नए लेसन सीख रहे हैं। तो इस बुक में इन सब लेसन्स को एक्सप्लेन नहीं किया गया है, आपके सामने सारी सिचुएशंस रखी गई है। हर कोई अपने हिसाब से इन सिचुएशंस में से अपना मतलब निकाल सकता है, इनको अपनी मर्जी से अपने हिसाब से समझ सकता है। पर मैं इन लेसन्स को समझने के लिए आपकी थोड़ी सी मदद करने की कोशिश कर रही हूँ। अगर आपको मेरी एक्सप्लेनेशन ना पसंद आए तो कोई बात नहीं बॉस, आप अपने हिसाब से ले लीजिए। मैं सिचुएशंस तो आपको बता ही रही हूँ, वो सिचुएशंस जिनसे टिया गुजरा है। करेज कितनी अच्छी है पता नहीं। कई बार करेज से हमें बहुत कुछ सहना पड़ता है और हम मौत के बहुत नजदीक भी पहुंच जाते हैं, जैसे कि ये टिया माशे पहुंच गए। टिया एक पेड़ पर जा बैठा। वो शायद किसी आइलैंड के बीच में था। टिया आसपास देख रहा था। कुछ अजीब तो नहीं है यहाँ पर, ठीक ठाक ही लग रहा है, चलो सो जाता हूँ। टिया थका हुआ था, सो गया। सुबह उठा तो उसे अचानक से बहुत तेज आवाज आई, आइस टूटने की, बहुत तेज। टिया डर गया। उसने आसपास देखा, तब उसे समझ में आया कि कोई आइसबर्ग है। टिया बहुत डर गया। ओ शिट, आइसबर्ग्स तो पिघल भी जाते हैं और आइसबर्ग्स पे जाना ये तो ठीक नहीं। मैं कहीं फंस तो नहीं गया, पता नहीं। तभी टिया को एक और बर्ड दिखाई दिया। टिया, ये आइसबर्ग है ना? हाँ, आइसबर्ग है। तो टिया, पर आइसबर्ग्स तो बहुत डेंजरस होते हैं ना? हाँ, बहुत डरपोक हो क्या? क्यों आए हो फिर यहाँ पर? डरपोक लोगों की हमारी जिंदगी में कोई जगह नहीं। अरे करेज के साथ काम लो, ब्रेव बनो। खतरों से खेलने में जो मजा है वो नॉर्मल सी बोरिंग जिंदगी जीने में क्या है? टिया, फिर भी आइसबर्ग्स टूट जाते हैं, पिघल सकते हैं,
आप पानी में डूब सकते हो। क्या आपको इस सब से डर नहीं लगता? नहीं, इस सब से क्या डरना? मुझे इस सब से कुछ डर नहीं लगता। मैं बहुत बहादुर हूँ और बहादुर बनना ही अच्छा है। जो लोग बहादुर होते हैं उन्हें कुछ नहीं होता। तुम्हारे जैसे डरपोक लोग ही डूबते हैं। मुझे तो डरपोक लोग बिल्कुल पसंद नहीं। टिया को डर तो बहुत लग रहा था, पर क्या करें, शायद यही डेस्टिनी है, शायद यहीं पहुंचना लिखा था। और फिर एक और बार आइसबर्ग टूटा और टिया और वो दोनों बर्ड पानी में गिर गए। आइस कोल्ड वाटर में जैसे टिया की सांस रुकने लगी। टिया को बहुत डर लग रहा था, शायद यही एंड है, इसी तरह मेरी जिंदगी खत्म होनी थी, पानी में डूबकर। मैं कैसा स्पेशल बर्ड हूँ यार। तभी वहाँ पर रेस्क्यू टीम तो आई। उस बर्ड को तो निकाल कर ले गई, पर टिया किसी को नहीं दिखा और टिया वहीं पानी में पड़ा रह गया। टिया, अब कुछ नहीं हो सकता, अब तो रेस्क्यू टीम भी चली गई। ये सोचते सोचते टिया की तो आंखें बंद हो गई। थोड़ी देर बाद जब टिया की आंख खुली तो उसने देखा कि दो फिशरमैन टिया को लेकर जा रहे हैं। टिया, आप लोगों ने मुझे बचाया है, मैं आप लोगों का धन्यवाद कैसे करूं? आई एम सो थैंकफुल टू यू। थैंक यू सर, आपने मेरी जान बचाई। अरे, इसमें थैंकफुल होने की क्या बात है? बहुत दिन हो गए, हमें कुछ खाने को नहीं मिला, फिश ढूंढने आए थे, फिश नहीं मिली। तुम्हें ही सही, आज तुम्हें ही पका कर खा लेंगे, कुछ चेंज भी हो जाएगा लाइफ में। तुम इतना क्यों खुश हो रहे हो बच जाने पर? टिया, ओ माय गॉड, वहां से बचा तो अब ये क्या? टिया, तेरी यही डेस्टिनी थी, पककर किसी के पेट में जाना? नहीं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए यार। ऐसी लाइफ होगी मेरी, इस तरह मेरी जिंदगी का एंड होगा। इनको कुछ ट्रिक करने की कोशिश करता हूँ। टिया, अच्छा, आप जो खाना बनाएंगे, आप जो मेरी सब्जी बनाएंगे, उसमें गार्लिक डालेंगे? हाँ, तुम्हें कैसे पता? गार्लिक तो जरूर डालेंगे। टिया, तो आप उसमें गार्लिक मत डालिए, गार्लिक तो बहुत ही स्टूपिड चीज है, बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती, उससे मेरा फ्लेवर खराब हो जाएगा। ज्यादा ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश मत करो, तुम तोते हो, चुपचाप बैठे रहो, नहीं तो अभी तुम्हारा गला दबाकर तुम्हारी जिंदगी यहीं खत्म कर दूंगा। जैसे मुझे बनाना होगा बनाऊंगा, जैसे मुझे खाना होगा खाऊंगा, तुमसे पूछूंगा। टिया, अब तो कोई उम्मीद नहीं, क्या करूं? मिस्टर हंस, अब क्यों नहीं आते आप मुझे बचाने? क्या यही स्पेशल बर्ड हूँ मैं, जिसे पककर किसी के पेट में जाना है? क्या यही थी मेरी डेस्टिनी? क्या यही सब फाइंड आउट करने में वहां से निकला था? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्या करूं, कैसे बचूं, कैसे निकलूं यहाँ से? वो फिशरमैन टिया को अपने घर ले गया और उसने भगोने में पानी चढ़ा दिया। उसमें टिया को डालने लगा उबालने के लिए। टिया, प्लीज मुझे छोड़ दो, प्लीज प्लीज मुझे मत मारो, मैं जीना चाहता हूँ। चुप, ज्यादा मत बोल। अब तो जिंदगी खत्म, यही थी मेरी डेस्टिनी, हाँ यही थी। तभी अचानक से कोई आया और उसने पॉट के ऊपर जोर से लात मार दी। अच्छा, तो ये तोता जो मेरा था वो तू पकड़ाएगा? ये चीटिंग कर रहा है तू मेरे साथ? इन दोनों की लड़ाई में टिया तो फटाफट से निकलकर उड़कर भागा। जान बची सो लाखों पाए, लौट के बुद्धू। पर घर को कैसे जाए, ये तो नहीं समझ में आ रहा। खैर, फिलहाल यहाँ से तो जान बची, यहाँ से तो निकले। You only know you have been how when you're feeling low. You only miss the sun when it starts to snow. You only realize the value of life when you encounter death. जी हाँ, जब मौत के बहुत करीब आ जाते हैं तभी जिंदगी की असली अहमियत पता चलती है। हाय मैं मर जावा, ये कहना तो बहुत आसान है, पर मरना बहुत मुश्किल। जी हाँ, किसी के लिए मरना, किसी की खुशी के लिए मरना बहुत मुश्किल, पर करते हैं ना। देखो, हमारे सोल्जर्स बॉर्डर पे खड़े होकर अपने देश की खुशी के लिए, अपने देश की मुस्कुराहट के लिए, हम लोगों की सेफ्टी के लिए कुछ भी करते हैं। खैर चलिए, इसके साथ इस नॉवल टिया अ पैरट जर्नी होम का फर्स्ट पार्ट खत्म होता है।
टिया ने जिंदगी में बहुत सारे एक्सपीरियंस कर लिए। अब वक्त है इन एक्सपीरियंसेस से कुछ सीखने का। हम कितने खुश हैं, कितने दुखी हैं, ये डिपेंड करता है हमारे लेवल ऑफ इन्वॉल्वमेंट पे। अगर हम किसी चीज में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व ना हो, किसी सिचुएशन में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व ना हो, तो उस सिचुएशन के चेंज होने से हमें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। पर कितना फर्क पड़ता है ये उसी पर डिपेंड करता है कि हम कितने इन्वॉल्व हैं। तो चलिए फिलहाल नॉवेल का नेक्स्ट पार्ट शुरू करने से पहले ले लेते हैं एक छोटा सा टी ब्रेक। अरे आप कहाँ चले? चाय बनाने मत जाओ, जल्दी लौट कर आती हूँ। Stay tuned, keep listening. They say I am blind, but I could feel the intensity of Shah Jahan's love for Mumtaz at the Taj Mahal. They say I am deaf, but I sensed the divine vibrations of the church bells in Kerala. They say I cannot walk, but I climbed the mighty forts in Jaipur. Enable travel powered by Cox & Kings. Accessible holidays for the disabled. No matter what your disability, we can do that holiday for you. Call 1-800-266-8002. Visit enabletravel.com. प्रेम नाम है मेरा, प्रेम चोपड़ा। प्रेम चोपड़ा नाम है जी मेरा। आप सुन रहे हैं रेडियो उड़ान, द फ्लाइट ऑफ लाइफ। आज ही अपने मोबाइल फोन पर प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड करें रेडियो उड़ान का ऑफिशियल ऐप और सब्सक्राइब करें रेडियो उड़ान का यूट्यूब चैनल। ज्यादा जानकारी के लिए लॉग ऑन करें www.radioudan.com। हैप्पी लिसनिंग। वेलकम बैक। आप है मेरे यानी आरजे निशा के साथ। शो है बुक वर्ड और यहाँ पर नॉवेल है टिया अ पैरिस जर्नी होम बाय समर्पण। जी हाँ, इस नॉवेल का फर्स्ट पार्ट या फिर यूँ कहे तो सेकंड पार्ट खत्म हो गया है। फर्स्ट पार्ट में तो टिया अपने बैनियन ट्री अपने होम में सेफली रह रहा था। सेकंड पार्ट में एक इनविजिबल वॉइस हंस के कहने पर उसने अपना घर छोड़ा और लाइफ में बहुत सारे नए नए एक्सपीरियंसेस लिए। जब अगला एक्सपीरियंस होता तो पहला एक्सपीरियंस फीका पड़ जाता। जब एक सिचुएशन में टिया होता तो टिया को लगता कि यही सिचुएशन इटर्निटी है, यही सिचुएशन सब कुछ है, यही उसका अपना घर होने वाला है, अब वो यही रहने वाला है। वो हर सिचुएशन में पूरी तरह दिल से इन्वॉल्व हो जाता था। जैसे कि जब वो उस ब्यूटीफुल लैंड पर गया तो मिस्टर फे के साथ उससे प्यार हो गया और उसने सोचा कि अब वो यही रहने वाला है। वो वहीं के माहौल में ढल जाना चाहता था, पर जब वहाँ की नेगेटिविटी देखी तो वहाँ से अपनी जान बचाकर भागा। उसके बाद जब वो एक नई जगह पर रहने लगा जहाँ पर बिग बर्ड का राज था, जहाँ पर बर्ड्स उड़ते नहीं थे, चलते थे, तो वहाँ भी टिया को उन सभी बर्ड से प्यार हो गया और वो अपनी फ्रीडम को सैक्रिफाइस करके उन सब के साथ उन सब की तरह रहने की कोशिश कर रहा था। पर एक गलती के कारण उसे वहाँ से भी निकाल दिया गया। उसे तब भी बहुत दुख हुआ। 2-3 बार वो मरते मरते भी बचा और उसने अपनी मौत को बहुत करीब से देखा। ये सब कुछ देखने के बाद अब टिया में बहुत सारे चेंजेस आ चुके हैं। टिया वो बाहर से तो वैसा ही है, पर अंदर से वो बिल्कुल बदल चुका है। उसने महसूस किया है कि जिंदगी की इम्पोर्टेंस क्या है। वो जिंदगी जिसे हम यूं ही समझते हैं, चल रही है, चलने दो, क्या फर्क पड़ता है, उस जिंदगी को टिया ने जीना सीखा है। हंस के कहने पर, हंस के वो 5 शब्द, टिया यू आर नॉट अ ऑर्डिनरी बर्ड, इन 5 शब्दों ने टिया की पूरी जिंदगी बदल के रख दी है। टिया का कैरेक्टर ही बदल के रख दिया है। वो टिया जो बहुत ही फ्री बर्ड था, वो टिया जो किसी चीज की परवाह नहीं करता था, आजकल वो भी सोचने लगा है, क्योंकि उसने वो सब कुछ देख लिया है जिसके बारे में उसने कभी सोचा नहीं था। टिया सोचने लगा है कि क्या मैं सच में एक स्पेशल बर्ड हूँ? क्या मैं सच में ऑर्डिनरी बर्ड नहीं? आखिर मिस्टर हंस मुझे क्या दिखाना चाहते थे? काश मिस्टर हंस इनविजिबल ना होते, काश मैं उनको होल्ड कर पाता, काश मैं उनको हग कर पाता, काश मैं उनको महसूस कर पाता। टिया अब ये सब कुछ सोच रहा था। टिया, क्या मेरी लाइफ में कुछ और नया, कुछ और स्पेशल होने वाला है? अगर नहीं तो ये सारे एक्सपीरियंसेस तो वेस्ट ही हो जाएंगे ना। फिर फायदा क्या इतने सारे एक्सपीरियंस लेने का? टिया, मुझे अच्छा लगता है जब कभी कभी तुम मुझे याद करते हो। मिस्टर हंस की ये आवाज अब जैसे टिया के कानों में म्यूजिक जैसी बज रही थी। टिया को बड़ी खुशी हुई मिस्टर हंस को आसपास महसूस करके भी। टिया सोचने लगा, इतने टाइम से उसने मिस्टर हंस की आवाज नहीं सुनी। आज जब उसने दिल से उनके बारे में सोचा तो झट से उनकी आवाज सामने आ गई।
शायद इतने दिनों से मिस्टर हंस इसीलिए गायब होंगे क्योंकि टिया उनके बारे में दिल से नहीं सोच रहा था। टिया ने उनको याद ही नहीं किया और आज याद किया तो देखो कैसे वो यहाँ पर उसके सामने आ गए, कैसे उनकी प्रेजेंस आज उसे महसूस हो रही थी। टिया अपने आसपास मिस्टर हंस की प्रेजेंस को महसूस करके बहुत स्ट्रांग फील कर रहा था। वो बहुत सेटिस्फाइड था कि अब कोई उसके साथ है और वो उड़ता ही चला जा रहा था। शायद यही एक तरीका है मिस्टर हंस को पाने का, उनकी बातों को समझने का। बहुत दूर तक जाने के बाद टिया एक पेड़ पर जाकर बैठ गया। टिया अब बहुत पीसफुल फील कर रहा था, पहले की तरह नहीं, डरा हुआ नहीं था आज वो। आज उसे कुछ भी महसूस नहीं हो रहा था, जैसे बहुत सारे दुखों को देखने के बाद, बहुत सारी चीजों को एक्सपीरियंस करने के बाद अब उसका माइंड रेस्ट में था, पीस में था। टिया, तुम जानना चाहते हो कि तुम एक ऑर्डिनरी बर्ड क्यों नहीं? कोई भी ऑर्डिनरी बर्ड अगर इन सभी एक्सपीरियंसेस से गुजरता ना, तो वो टूट जाता, मर जाता या किसी भी एक सिचुएशन में ट्रैप हो जाता। इस तरह निकलकर, इतनी सारी चीजों से निकलकर बाहर नहीं आ पाता। टिया, तुम सच में एक बहुत स्पेशल बर्ड हो, ये तुम्हें जल्दी ही पता चलेगा। टिया स्माइल कर रहा था। टिया बहुत खुश था। अगर आपको किसी को खुशी देनी है तो उसकी तारीफ कर दीजिए। देखिए कैसे चेहरे पर खुशी आ जाती है, मुस्कान आ जाती है, कैसे वो सारे दुख झट से भूल जाता है। आज टिया भी सारे दुख भूल गया था। आज टिया भी बहुत पीसफुल फील कर रहा था। अब टिया को लग रहा था कि शायद जो मिस्टर हंस कह रहे हैं वही सच है। शायद टिया सच में एक ऑर्डिनरी बर्ड नहीं, पर अब उसने ठान लिया था कि वो मिस्टर हंस को फॉलो करेगा। टिया की जिंदगी में तो शुरू होने वाला है एक नया चैप्टर, और आपकी जिंदगी में नया चैप्टर कब शुरू होगा? कब आप अपनी जिंदगी को बदलने के लिए कुछ स्टेप्स उठाएंगे? कब आप अपने आप को स्पेशल फील करना शुरू करेंगे? जी हाँ, हमें अपने आप से, अंदर से अपने आप को स्पेशल फील करना है। हम स्पेशल हैं और ये हम प्रूव कर सकते हैं। तो प्रूव क्यों नहीं करते जनाब? प्रूव करने के लिए थोड़े से एफर्ट्स तो करने पड़ेंगे। सीखा आपने कुछ हमारे टिया महाशय से? कितने सारे एफर्ट्स किए, कितने सारे सिचुएशंस में से वो कितनी स्मार्टली और कभी कभी लकीली निकल गए, पर हाँ निकले जरूर। इसी तरह हम भी अगर लाइफ में नए एक्सपीरियंस करेंगे तो हमें कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। तो चलिए फिलहाल मुझे यानी आपकी होस्ट एंड दोस्त आरजे निशा को दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते इस कहानी का अगला पार्ट लेकर मैं आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी, और आपका काम तो वही सेम टू सेम है। जी हाँ, आपको देने हैं अपने प्यारे प्यारे फीडबैक इस शो के लिए, और फीडबैक देने के लिए बहुत आसान तरीका, रेडियो उड़ान की वेबसाइट www.radioudan.com, रेडियो उड़ान के व्हाट्सएप ग्रुप RADIOUDAAN, रेडियो उड़ान की स्काइप ID RADIOUDAAN, और मेरी ईमेल ID nisha@radioudan.com। कहीं भी जाकर आप अपने सजेशंस दे सकते हैं, अपने फीडबैक दे सकते हैं, और नेक्स्ट बुक भी जरूर सजेस्ट कर सकते हैं। वो नेक्स्ट बुक भी मैं जरूर इस शो में लेकर आऊंगी। तो चलिए फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। टिल देन यू स्टे फिट, स्टे हेल्दी, कीप लविंग एंड कीप लिसनिंग टू रेडियो उड़ान, अ फ्लाइट ऑफ लाइफ। बाय बाय।